जो इन्वर्टर एसीज होते हैं उनकी जो लाइफ होती है वो ऑलमोस्ट 10 साल होती है उसका। मतलब कुछ होते हैं वो कहते हैं 2-3 साल के अंदर अंदर हमारा एसी है वो फारग हो जाएगा। उसकी वजह ये होती है, पहली बात तो आपने किसी ब्रांड का इन्वर्टर एसी लेना है, अच्छा ब्रांड हो, इंटरनेशनल या नेशनल ब्रांड की तरफ चलें, हायर टॉलरेंस डिग्री की तरफ जाना है, इंटरनेशनल की तरफ जाएं तो आपने कैनवुड का या फिर और आते हैं इसमें ब्रांड, क्या कहते हैं उसे, हंडाई वगैरह, उसकी तरफ जाना है। तो उसमें इसकी जो लाइफ है 10 साल तक मेंटेन रखने का तरीकेकार ये है कि आपने एक सीजन में, एक मंथ में, मतलब हर मंथ में आपने इसके जो फिल्टर्स होते हैं जिसे हम जालियां कहते हैं उसकी सफाई करनी होती है, और हर सीजन में इसकी सर्विस करवानी होती है। और उसके बाद सर्विस के बाद आपने इसको जो आउटर होता है उसको पानी वगैरह उसकी भी अच्छी तरह सर्विस और ब्लॉकेज को खत्म करवाना होता है। ये सबसे अच्छा तरीका है, तो इजीली इससे आपके 10 साल आराम से निकल जाएंगे। अगर आप ऐसे एरिया में जहाँ पे ह्यूमिडिटी है तो उसका तरीकेकार ये है कि आपने वो जो कोटिंग होती है वो करवानी है, कोटिंग को 2-3 लेयर्स करवानी है ताकि लीकेज का इशू बार बार फेस ना करना पड़े। इसलिए इसके इन्वर्टर के एसी मैक्सिमम 10 साल तक इजीली निकाल जाती है।